यार मम्मी हमेशा कहती थी ज़्यादा उंगलियां चटकाई ना तो बुढ़ापे में अर्थराइटिस हो जाएगा, बट क्या ऐसे सच में होता है? चलो साइंस से जानते हैं कि नकल क्रैकिंग रियली अर्थराइटिस कॉज करता है। नहीं, स्टडीज़ के मुताबिक क्रैकिंग के वक्त जॉइंट फ्लूइड के अंदर के गैस बबल्स पॉप होते हैं, कोई डैमेज नहीं होता। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा हैबिट हो गई है तो ग्रिप स्ट्रेंथ वीक हो सकती है, बट अर्थराइटिस बिल्कुल नहीं। ये मत कर यार, अजीब आवाज़ आती है। चल यार, अर्थराइटिस तो नहीं होगा, बस हाँ कुछ लोग इरिटेट ज़रूर हो सकते हैं।